ये देखो बच्चों, ये है एक्सकैवेटर। एक्सकैवेटर को हिंदी में खुदाई करने वाली मशीन कहते हैं। ये बड़े बड़े गड्ढे खोदती है और मिट्टी को हटाती है। देखो बच्चों, ये है एक्सकैवेटर मशीन। ये देखो बच्चों, ये है बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में मिट्टी हटाने वाली मशीन कहते हैं। ये मिट्टी और मलबे को धकेलती है। देखो बच्चों, ये है बुलडोजर मशीन। ये देखो बच्चों, ये है क्रेन। क्रेन को हिंदी में भारी सामान उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये भारी सामान को ऊपर उठाती है। देखो बच्चों, ये है क्रेन मशीन। ये देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में सामान ढोने वाला ट्रक कहते हैं। ये मिट्टी, रेत और पत्थर ढोता है। देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। ये देखो बच्चों, ये है कंक्रीट मिक्सर। कंक्रीट मिक्सर को हिंदी में कंक्रीट मिलाने वाली मशीन कहते हैं। ये सीमेंट, रेत और पानी मिलाती है। देखो बच्चों, ये है कंक्रीट मिक्सर मशीन। ये देखो बच्चों, ये है रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में सड़क दबाने वाली मशीन कहते हैं। ये सड़क को समतल और मजबूत बनाता है। देखो बच्चों, ये है रोड रोलर मशीन। ये देखो बच्चों, ये है व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में सामान भरने वाली मशीन कहते हैं। ये मिट्टी और रेत को उठाकर ट्रक में भरता है। देखो बच्चों, ये है व्हील लोडर मशीन। ये देखो बच्चों, ये है फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में सामान उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये भारी सामान को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है। ये है फोर्कलिफ्ट मशीन। ये देखो बच्चों, ये है बैकहो लोडर। इसे हिंदी में खुदाई और सामान उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये खुदाई भी करती है और मिट्टी भी उठाती देखो है। बच्चों, ये है बैकहो लोडर मशीन। ये देखो बच्चों, ये है ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में सड़क समतल करने वाली मशीन कहते हैं। ये जमीन और सड़क को समतल करती है। देखो बच्चों, ये है ग्रेडर मशीन। ये देखो बच्चों, ये है पेवर। पेवर को हिंदी में सड़क बनाने वाली मशीन कहते हैं। ये सड़क पर डामर बिछाती है। देखो बच्चों, ये है सड़क बनाने वाली मशीन। ये देखो बच्चों, ये है ड्रिलिंग मशीन। इसे हिंदी में छेद करने वाली मशीन कहते हैं। ये जमीन और चट्टानों में गहरे छेद करती है। देखो बच्चों, ये है ड्रिलिंग मशीन। ये देखो बच्चों, ये है ट्रेंचर। ट्रेंचर को हिंदी में खाई खोदने वाली मशीन कहते हैं। ये जमीन में लंबी और गहरी खाई खोदती है। देखो बच्चों, ये है खाई खोदने वाली मशीन। ये देखो बच्चों, ये है स्किड स्टीयर लोडर। इसे हिंदी में छोटी सामान उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये मिट्टी और मलबा उठाती है। ये है स्किड स्टीयर लोडर मशीन। ये देखो बच्चों, ये है टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में ऊंचाई पर सामान उठाने वाली क्रेन कहते हैं। ये बहुत ऊंचाई तक भारी सामान उठाती है। ये है टावर क्रेन। ये देखो बच्चों, ये है टेलीस्कोपिक हैंडलर। इसे हिंदी में दूर तक सामान उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये भारी सामान को ऊंचाई और दूर तक पहुंचाती है। ये है टेलीस्कोपिक हैंडलर मशीन। ये देखो बच्चों, ये है डामर पेवर। इसे हिंदी में डामर बिछाने वाली मशीन कहते हैं। ये सड़क पर गर्म डामर बिछाती है। देखो बच्चों, ये है डामर बिछाने वाली मशीन। ये देखो बच्चों, ये है कंक्रीट पंप ट्रक। इसे हिंदी में कंक्रीट पहुंचाने वाला ट्रक कहते हैं। ये कंक्रीट को ऊंचाई तक पहुंचाता है। देखो बच्चों, ये है कंक्रीट पंप ट्रक।
पानी। ये देखो बच्चों, ये हैं वाटर टैंकर। वाटर टैंकर को हिंदी में पानी ढोने वाला टैंकर कहते हैं। ये निर्माण स्थल पर पानी पहुंचाता देखो है। बच्चों, ये है वाटर टैंकर। ये देखो बच्चों, ये हैं कॉम्पैक्टर। कॉम्पैक्टर को हिंदी में जमीन दबाने वाली मशीन कहते हैं। ये मिट्टी और जमीन को दबाकर मजबूत बनाता है। देखो बच्चों, ये है मिट्टी दबाने वाली मशीन।